तो यहाँ पर मेरे सामने आप देख पा रहे ये एक मिक्सर ग्राइंडर है। तो इसमें देखिए कौन सी एरर आ रहा है। तो किस कारण से मेरे पास कस्टमर लेके आया, कौन सी चीज़ को रिपेयर कराने के लिए मेरे पास कस्टमर लेके आया, तो मैं आज को इस चीज़ को मैं कंफर्म करने वाला हूँ। तो ये जो मिक्सर ग्राइंडर है वो हमारा रन करता है, लेकिन इसमें कौन सी प्रॉब्लम आ रहा है। जब यहाँ पे देखिए मिक्सर बाल्टी को मैं यहाँ पे लगा के जब स्टार्ट कर रहा तो मशीन जो है वो हमारा ऐसे हिल रहा है। तो किस कारण से ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो इसमें देखिए जो मेन जो प्रॉब्लम है, देखिए यहाँ पर इसका जो मोटर है, देखिए यहाँ से तो हमारा यहाँ पर 3 लॉक लगा होता है। इन 3 लॉक हमारा ब्रेक हो चुका है। तो इस कारण से देखिए यहाँ पर मोटर जो है वो हमारा डायरेक्टली यहाँ पे घूम रहा है। देखिए यहाँ से हमारा हिल रहा है, मतलब वाइब्रेट कर रहा है। मतलब मिक्सर ग्राइंडर जो हमारा चलने के टाइम वो हमारा वाइब्रेट कर रहा है। तो हम मिक्सर ग्राइंडर को ओपन करके मैं आप लोगों को इस चीज़ को दिखाने वाला हूँ किस कारण से ये एरर आ रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर देखिए इसमें एक टाइप का जो रबर की जो गोल गोल सा लगा होता है। तो इसकी मदद में मैं यहाँ पे देखिए एक नाट की उपयोग किया और चारों साइड में देखिए मैंने इसी तरह से नाट की मदद से इसको लॉक कर लिया। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर जो मोटर को बेहतर क्वालिटी से मैं इसको जाम करने के लिए, तो इसमें देखिए ऊपर की साइड में मैंने स्लिप पाइप की मदद से यहाँ पे अच्छे से यहाँ पे देखिए इसको लॉक की मदद से यहाँ पे चिपकाया हुआ है। तो इसको आप जुगाड़ की मदद से इसको कई तरह की जुगाड़ होता है। आप कैसे भी करके इस मोटर को लॉक करके रखना, मतलब ये जो मोटर है ये हमारा वाइब्रेट नहीं करना चाहिए ऐसे। तो मैं इसको इस स्लिप पाइप की मदद से और यहाँ पे नीचे नाट लगा के मैं इसको अच्छे से जाम किया। इसके बाद ये हमारा मोटर जो है वो हमारा वाइब्रेट नहीं करना चाहिए। तो मैं इसको पूरा लगा के मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ ये जो मोटर है वो हमारा प्रॉपर्ली वर्किंग कंडीशन में या फिर नहीं। तो इस चीज़ को मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो मिक्सर ग्राइंडर को मैंने यहाँ पे मोटर को जाम किया है। लेकिन देखिए पहले यहाँ पर जो हमारा यहाँ पर जो मोटर के जो ऊपर साइड में जो हमारा कपड़ा लगा था ये हमारा ऐसे हिल रहा था, लेकिन अब यहाँ पे देखिए पूरा जाम हो चुका है। अब यहाँ पर हिल नहीं रहा है। तो ये जो मोटर की जो लॉक है ये हमारा ब्रेक हो गया था। मैं इसको जुगाड़ की मदद से यहाँ पे रिपेयर किया था। तो अब यहाँ पे मैं मिक्सर ग्राइंडर को चला के आप लोगों को दिखाता हूँ यहाँ पर जो मिक्सर ग्राइंडर है वो हमारा वाइब्रेट कर रहा है या फिर सही से घूम रहा है। तो इस चीज़ को मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैं सप्लाई दे दिया और यहाँ पे से ऑन करके देखिए तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अच्छे से यहाँ पे हमारा मिक्सर ग्राइंडर की जो कपलर है वो अच्छे से घूम रहा है। पहले हमारा यहाँ पर वाइब्रेट कर रहा है ऐसे, जो मिक्सर ग्राइंडर ऐसे हमारा हिल रहा था। तो यही प्रॉब्लम आ रहा था। तो आपको भी ऐसे प्रॉब्लम आ रहा है तो आप यहाँ पर जो मोटर की जो लॉक है इसको आप अच्छे से जाम कीजिए। देखिए मैं इसको फुल स्पीड में भी लगा के आप लोग को दिखा दिया। अब यहाँ पर इसके जो जार को मैं लगा के दिखाने वाला हूँ आप लोग को। देखिए आप देख सकते हैं